बार बार सूखी खांसी हो रही है, रात में खास खास कर नींद ही नहीं आ रही, तो ये ड्राई कफ है। ड्राई कफ तब होती है जब गले में इरिटेशन होता है लेकिन बलगम नहीं बनता, इसीलिए खांसी बार बार आता है। ऐसे में काम आता है ग्रिलिंटास TX कॉफ सिरप, जिसमें है डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोक्लोराइड, जो दिमाग को खांसी वाला सिग्नल से रोक देता है। और प्रेजेंट होता है क्लोरफेनिरामाइन मेलेट, जो गले की खुजली और एलर्जी को कम करता है। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक जरूर करना।